यार तेरे पास एक एक्स्ट्रा पेन है, क्या दियो जरा। अभी तो पेन ले आए कर बेटा। रहने दे भाई। अरे ये ले ये ले। नहीं नहीं अब रहने दे। अरे निकाल अरे लिए नहीं मैंने, यार लिए ना कोई बात नहीं, अब नहीं रहने दे। क्या हो गया ईशा, सुन तो सही। अबे यार तुम लोग क्या लाए हो लंच में? तो पास्ता लाई हूँ। मेरी मम्मी ने तो आज पराठा अचार दिया है। ओहो पराठा अचार। मैं तो पुलाव लाई हूँ। मैं ना अकेले बैठ के लंच कर रही अकेले हूँ। बैठ के क्यों, क्या हो अरे गया मैं ब्रो? 4 पराठा लाई हूँ ना, तो तुम लोग तो अच्छा लाए हो, मेरे से कहाँ शेयर करने का ये मन क्या करेगा बात हुई, तुम्हारा? पागल है? नहीं कोई बात नहीं यार, मैं अकेले बैठ जाऊंगी, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं। तुम लोगों के मुंह ही ऐसे बन गए मेरा लंच अरे देख हम के। ऐसे बोल रहे थे कुछ नहीं यार, नहीं, नो नो प्लीज। पागल है क्या, यही बैठ। यार तेरा आंसर क्या है? तेरा से तेरा 6 आ गया। यार मेरा 7 आया, मुझे बताओ ना 6 कैसे आया तुम्हारा? बे यार चल पहले समझा देते हैं इसको, फिर कर लेंगे। चलो एक काम करो, रहने दो, मैं टीचर से पूछ लूंगी। टीचर से क्यों, हम बैठे तो नहीं हैं। तुम लोगों ने इतनी थकी आवाज में रिप्लाई करा कि यार समझा देते हैं ये वो करके, तो मुझे नहीं अबे समझ हमारा वो नहीं यार, मतलब तुम नहीं दोनों था। आगे क्वेश्चन सॉल्व करो, तुम दोनों की स्पीड काफी अच्छी है, हमेशा सही आंसर आ जाता है। मेरे ही गलत आते हैं, मेरी ही स्पीड पीछे है, मैं टीचर से जाके पूछ लूंगी। बस 5 मिनट रुको। यार ईशा जल्दी कर, कैंटीन जाना है। तुम लोग चले जाओ यार।